एक छोटे से गांव में मीठी नाम की एक प्यारी बिल्ली रहती थी। मीठी हर सुबह बच्चों के साथ खेलती और उनके पीछे पीछे स्कूल तक जाती। एक दिन बारिश बहुत तेज हुई तो बच्चे स्कूल से लौटते समय भीग गए। मीठी ने तुरंत उन्हें अपनी छोटी सी झोपड़ी में ले जाकर बैठाया। सब हंसते खेलते रहे और बारिश की ठंडी बूंदों को खिड़की से देखते रहे। बच्चों ने महसूस किया कि मीठी सिर्फ एक बिल्ली नहीं, उनकी सच्ची दोस्त है।